بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. ربنا يسر ولا تعسر وتمم بالخير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سب سے پہلے اس وحدہ لا شریک کے لیے ہر طرح کی تعریفات و توصیفات سزاوار ہیں جو ہمارا اور آپ کا پالنہار ہے. بعدہ درود و سلام کے بے شبہ نذرانے ہوں ہمارے اور آپ کے آخری نبی جن کا نام نامی اسم گرامی احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. سامعین کرام، جیسا کہ آپ لوگوں کے علم میں ہے کہ آج کے اس درس کا جو عنوان ہے وہ ہے عقیدہ توحید میں پیدا کیے جانے والے شبہات اور ان کا ازالہ. روز اول ہی سے دین کے اندر طرح طرح کی غلط فہمیاں، طرح طرح کے ڈاؤٹس پیدا کیے گئے ہیں، لیکن اسلام نے اس کا تشفی بخش جواب دیا ہے. ان غلط فہمیوں کو اور ان ڈاؤٹس کو کلیئر کیا ہے. میں آپ کے سامنے امام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ جن کی سیرت کے تعلق سے گزشتہ درس کے اندر میں نے آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھی تھیں، انہی کی ایک مایا ناز کتاب جسے کشف الشبہات کہا جاتا ہے. علامہ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے اپنی اس کتاب کے اندر ان تمام شبہات کا، ان تمام غلط فہمیوں کا ازالہ کیا ہے، دور کرنے کی کوشش کی ہے جو غیروں کی طرف سے اسلام اور اہل اسلام پر اٹھائے جاتے رہے ہیں یا اٹھائے جاتے رہیں گے. توحید پر اور توحید کے ماننے والوں پر جو الزامات اور جو بہتان تراشیاں کی گئی ہیں، علامہ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے اس کا تشفی بخش، کہیں تفصیلی تو کہیں اجمالی، اس کا جواب دیا ہے. میں آپ کے ساتھ تفصیلاً ان تمام شبہات کو اور ان تمام ڈاؤٹس کو جن کو لوگوں نے پیدا کیا ہے اس کو کھولنے کی کوشش کروں گا. کتاب کا نام ہے کتاب الشبہات، کشف الشبہات. کشف کے معنی ہے کھولنا، ڈسکور کرنا، انکور کرنا. کشف معنی کھولنا، زائل کرنا، اور شبہات کے معنی ہوتے ہیں ڈاؤٹس، غلط فہمی. کوئی ایسی چیز جس کا وجود نہیں ہے لیکن وہ آپ کے ذہن میں، ہمارے ذہن میں ڈال دی جاتی ہے، اب آدمی پریشان ہو جاتا ہے کہ یہ کیا بات ہے، یہ کون سی چیز ہے، اس کا حل کیا ہے. اور اسلام کا یہ بنیادی اصول ہے کہ اسلام آیا ہے اس لیے تاکہ لوگوں کے ڈاؤٹس کو، لوگوں کے غلط فہمیوں کو، لوگوں کے شبہات کو دور کرے. اگر اسلام لوگوں کے شبہات کو دور نہیں کر سکتا، لوگوں کے خیالات کو، لوگوں کے شبہات کو کھول نہیں سکتا ہے، اس کا فائدہ نہیں ہے. اسلام کا بنیادی اصول، بنیادی مقصد یہ ہے کہ ہمارے ذہن و دماغ میں اللہ سبحانہ وتعالی کو لے کر، اس کی صفات کو لے کر، اس کی ذات کو لے کر اور اس کے بھیجے ہوئے لوگوں کو لے کر کوئی ڈاؤٹس ہے، کوئی شبہ ہے، یہ اسلام اس کو کھول دیتا ہے، کھول کھول کے بیان کر دیتا ہے اور انسان اپنے آپ کو مطمئن پاتا ہے. تو کشف الشبہات کی کتاب کا نام ہے. اس کی کتاب کے بارے میں علامہ عبد الرزاق العفیفی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ کتاب شیخ محمد بن عبد الوہاب کی کتابوں میں سے سب سے مشکل ترین کتاب ہے.
सबसे मुश्किल तरीन किताब है। इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमहुल्लाह ने बहुत सारी किताबें लिखी हैं, उन्हीं में से किताब तौहीद है, उसूल सलासा है और दीगर किताबें हैं, उसी में से एक किताब कशफ़ुल शुबहात है और ये मुश्किल तरीन किताब है, मुश्किल तरीन किताब है। इसमें शेख मुहतरम ने उन तमाम मसाइल को जिनका ताल्लुक अकीदे से है, जिनसे आदमी का दिमाग फिर सकता है या आदमी उसके बारे में गलत फहमियाँ पाल सकता है, उसको दलाइल की रोशनी में खोल दिया है, बयान कर दिया है। और बात से बहुत सारे लोग ये शोशा भी उठाते हैं कि इस्लाम में तौहीद की कोई अहमियत नहीं है। ये तो शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया जब से पैदा हुए और उनके बाद मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब से लेकर ये तमाम उलमा, इनकी वजह से तौहीद की अहमियत बढ़ गई, वरना इस्लाम में तौहीद की कोई अहमियत नहीं है। बहुत सारे लोग मुतालबा करते हैं कि क्या लफ्ज़ तौहीद कुरान में या हदीस में कहीं मौजूद है, दिखाओ। अगर तौहीद की अहमियत है, हमारी जिंदगियों में इसका अहम मकाम है, तो भला बताइए कि अल्लाह ने इस लफ्ज़ का इस्तेमाल कुरान में कहीं किया है या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तौहीद के अंदर, अपने इस्लाम के अंदर, अपनी अहादीस के अंदर इस लफ्ज़ का इस्तेमाल किया है? तो कुरान पढ़िए, कुरान में आपको लफ्ज़ तौहीद नहीं मिलेगा, लेकिन हदीस में मिलेगा। मुस्लिम शरीफ की रवायत है, हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हदीस के रावी फरमाते हैं कि अहल्ला बित्तौहीदी, मुस्लिम शरीफ की रवायत फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब आप में हज के लिए तलबिया पुकारा, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक, ये तलबिया पुकारा, आपने जब एहराम बांधा, आपने जब नीयत की, तो अहल्ला बित्तौहीद, अल्लाह सुबहानहु तआला को एक जानते हुए, अल्लाह सुबहानहु तआला की तौहीद को इकरार करते हुए, अल्लाह सुबहानहु तआला को इबादात में तने तन्हा समझते हुए, अल्लाह को एक जानते हुए आपने नियत बाँधी, एहराम बाँधी। उलमा ने इसका जवाब दिया है कि उस वक्त अहले मक्का जब इबादत करते थे, हज करते थे, तो अल्लाह के नाम ही से नियत करते थे, लेकिन वो लोग उसमें शर्त लगाते थे, इल्ला, ऐ अल्लाह नियत तो तेरी कर रहे हैं, मगर जिसको तूने मालिक बनाया है, मगर जिसको तूने इख्तियार दिया है, मगर जिसको तूने अपनी बादशाहत में शरीक समझा है, उनको भी इसमें शामिल कर लेते हैं। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस के ज़रिए से मुशरिकीन के उन अकायद को रद्द किया कि इबादत की तमाम किस्में सिर्फ अल्लाह सुबहानहु तआला की ज़ात के लिए, उसमें कोई शरीक नहीं है, न उसकी मिल्कियत में, न उसकी बादशाहत में, न उसकी इबादत में, न उसके किसी भी फ़ैल में कोई शरीक नहीं है। इसलिए फरमाया अहल्ला बित्तौहीद, अल्लाह को तने तन्हा इबादत का मुस्तहिक समझते हुए उसके नाम से, अल्लाह सुबहानहु तआला के नाम से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इहराम बांधा। मुशरिकीन मक्का के अकीदे की नफी करते हुए, तर्दीद करते हुए, क्योंकि वो लोग शुमार करते थे। किताब के अंदर शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि इअलम रहिमकल्लाह, अब किताब शुरू हो रही है, किताब का बाब है, मुकदमा है कि उन चीज़ों का बयान जिनकी तरफ अंबिया व रसूल भेजे गए और उनकी दावत का मकसद क्या था, किस चीज़ की तरफ अंबिया बुलाते थे, और उस चीज़ का बयान जिसकी तरफ मुशरिकीन मक्का थे और उनकी हैसियत क्या थी। ये तमाम चीज़ें इंशाअल्लाह आज के दर्स में आपके सामने आएंगी। शेख मोहतरम फरमाते हैं कि इलम, जान लो, इलम भी माना वजूब के हैं, यानी हमारा और आपका जानना ज़रूरी है। अब यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि जानेंगे कैसे, मालूमात हासिल कैसे करेंगे, जानकारी लेंगे कैसे,
تو علماء نے اس کی چھ قسمیں بیان کی ہیں. نمبر ایک علم، علم کے ذریعہ، جس کے پاس ٹھوس علم ہو، علم کے ذریعہ. نمبر دو لا علمی، انسان کے پاس جانکاری نہیں ہے، ڈائریکٹ انکار کر دے کہ مجھے معلوم نہیں ہے. یہ بھی جاننے کا ایک طریقہ ہے کہ آدمی اپنے بارے میں اپنی لا علمی کا اظہار کرتا ہے کہ مجھے اس کے بارے میں جانکاری نہیں ہے، کلی طور پر نفی کر دیا. تو اس سے بھی معلومات حاصل ہوتی ہیں کہ فلاں آدمی کے پاس علم نہیں ہے، جانکاری نہیں ہے. اور تیسری قسم ہے جہل مرتب، یعنی آدمی کے پاس علم ہے لیکن وہ علم حقیقت کے خلاف ہے. یعنی اگر آپ کو کسی سے پوچھنا ہو کہ اسٹیشن جانا ہے، نہیں جانتا ہے وہ، لیکن وہ بتا رہا ہے آپ کو کہ فلا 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 راستے سے، فلا فلا موڑ سے آپ کو جانا ہے. اس کے پاس علم نہیں ہے لیکن اپنے علم کا وہ دعویٰ کر رہا ہے، اسے کہتے ہیں جہل مرکب. علم نہ ہو اور جس علم کو وہ دعویٰ کرے، جس علم کا وہ دعویٰ کرے، وہ علم حقیقت کے خلاف ہو. آپ نے اس سے راستہ معلوم کیا، جب آپ نے اس راستے کو طے کیا تو پایا کہ جو آپ کو راستہ بتایا گیا تھا وہ راستہ حقیقت کے برخلاف تھا، صحیح نہیں تھا، اسے کہتے ہیں جہل مرکب. اور ایک ہے وہم، آدمی کے ذہن و دماغ میں وہم ہو جاتا ہے، شک و شبہ پڑ جاتا ہے، پتہ نہیں چار رکعت پڑھی کہ تین رکعت پڑھی، وہم ہو گیا، غلط ملت ہو گیا معاملہ. اسی طریقے سے پانچویں چیز ہے شک، شک کا بھی کوئی علاج نہیں ہے. چھٹی چیز ہے گمان، یہ ان کے ذریعے سے معلومات حاصل ہوتی ہیں. اب علم کی بنیادی دو شکلیں بنتی ہیں، نمبر ایک علم ضروری جسے علم یقینی کہا جاتا ہے، اور دوسری علم نظری. علم ضروری یہ ہے کہ آدمی کو کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ معلوم پڑ جاتا ہے دیکھنے ہی سے، آدمی جانتا ہے. اس کے بارے میں تتبع کرنے، بحث کرنے، ایک دوسرے سے معلومات حاصل کرنے کی ضرورت نہیں ہے. مثال کے طور پر یہ پانی آپ کے پاس، آپ کے سامنے، سب جانتے ہیں، دیکھ کے پہچان لیں گے پانی ہے، اسے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، کسی سے معلومات حاصل کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ پانی ہے کیا کوئی اور چیز ہے. آپ نے دیکھا، آپ کے ذہن میں اس کے بارے میں جو علم آیا کہ یہ خالص پانی ہے، یہ ہے علم ضروری، علم یقینی. اسی طریقے سے آگ آپ دیکھتے ہیں، آگ آپ نے دیکھا، آپ کو اب چھونے کی ضرورت نہیں ہے کہ اگر جل گیا تو آگ ہے، نہیں جلا تو آگ نہیں ہے، ضرورت نہیں ہے آپ کو، کیونکہ آپ کو محسوس ہو رہا ہے، آپ کے ذہن و دماغ میں وہ چیز بیٹھ جا رہی ہے، اسے آپ کو چھونے کی ضرورت نہیں ہے، پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کے بارے میں تتبع کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آٹومیٹک فطری طور پر آپ نے دیکھا اور آپ کے ذہن میں یہ بات لگی کہ یہ پانی ہے، یہ آگ ہے، اس کے بارے میں مزید جستجو کی ضرورت نہیں ہے. اور ایک ہے علم نظری، جس میں محنت کی ضرورت ہے، جس میں کوشش کی ضرورت ہے. مثال کے طور پر آپ وضو کرنے جا رہے ہیں، آپ جانتے ہیں کسی نے آپ کو کہا کہ وضو کے لیے نیت کا ہونا شرط ہے، کسی نے آپ سے کہا کہ وضو کے لیے نیت کا ہونا شرط ہے، اب آپ ایسے نہیں مانیں گے، دلیل کیا ہے؟ آپ کے سامنے دلیل آئے گی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا ہے، آپ نے ایسا کر کے دکھایا ہے، آپ کے پاس دلیل آ گئی، تب آپ نے اس کو تسلیم کیا. تو جو علم دلیل کی محتاج ہو وہ نظری ہے، اور جو علم دلیل کی محتاج نہ ہو وہ یقینی ہے. یہ موٹے طور پر اس کی دو قسمیں بنتی ہیں، علم نظری، علم یقینی. آگے فرماتے ہیں رحمک اللہ، کون دعا دے رہا ہے؟ فرماتے ہیں اللہ آپ پر رحم کرے.
यानी जो लोग इस किताब को पढ़ते हैं, समझते हैं, इससे इल्म हासिल करते हैं, उनके बारे में कौन दुआ दे रहा है? अल्लाह का बरगुजीदा बंदा, अल्लाह का मुतिया फरमा बरदार बंदा, अल्लाह के दीन को बिदात खुराफात से निकालने वाला एक शेर ये हमें और आपके लिए दुआ दे रहा है कि अल्लाह आप पर रहम फरमाए। इसीलिए अल्लामा सालेह अल-फौज़ान रहमहुल्ला कहा करते थे कि अद्दीनु यानी अश्शरीयतु कुल्लुहा रहमा, कि पूरी की पूरी शरीयत, पूरा दीन इस्लाम रहमत है, इसके अवामिर, इसके नवाही सब के सब रहमत है, इसका हुक्म देना किसी काम के करने के लिए ये भी रहमत, किसी काम से रोकना ये भी रहमत, किसी काम के बारे में खामोश रह जाना ये भी रहमत, यानी पूरा दीन इस्लाम एक मुसलमान के लिए, मुसलमानों की जमात के लिए रहमत है। तो दुआ दे रहे हैं रहमत अल्लाह। उसके बाद फरमाते हैं कि अन्न तौहीद हुवा इफरादुल्लाह बिल इबादा। अब यहां से तौहीद की तारीफ कर रहे हैं कि तौहीद क्या है। तौहीद ये है कि हम अल्लाह सुबहानहु ताला को अकेला जाने इबादत में। तौहीद की तीन किस्में हम और आप बचपन से जानते हैं, तौहीद रुबूबियत, तौहीद उलूहियत और तौहीद अस्मा व सिफात। यहाँ पे जो तारीफ की जा रही है तौहीद की, वो तौहीद रुबूबियत है कि अल्लाह सुबहानहु ताला को इबादत में अकेला जानना। इबादत क्या है? इबादत ये है कि जिसके करने पर सवाब और न करने पर गुनाह मिले, ये इबादत है। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह ने इसकी जामे तफसीर की है, जामे तारीफ बयान की है। इस्मुन जामियन लिकुल्ली मा युहिब्बुल्लाह व यरगा। इबादत एक जामे लफ्ज है हर उस शख्स के लिए, हर उस अमल के लिए जिससे अल्लाह सुबहानहु ताला की रज़ा, अल्लाह सुबहानहु ताला की खुशी, उसकी पसंद को तलाश किया जाए, जिसके ज़रिए से मिन अल-क़ौली वल-अमाली अज़ाहिरा वल-बातिना। फरमाते हैं चाहे वो अक़वाल हो या अमाल हो, चाहे आदमी कोई बात बोले या कोई अमल करे जिसके ज़रिए से अल्लाह की रज़ा, अल्लाह की खुशनूदी मकसूद हो, ये इबादत है। अल्लाह की नाराज़गी मकसूद ना हो, चाहे वो ज़ाहरी हो या बातरी हो, चाहे वो इंसान खलवत में करे या जलवत में करे, ऐसा ना हो कि लोगों के सामने हो तो नमाजी हो, रात की तारीकी हो तो डकैत हो। नहीं, ज़ाहिर और बातिन दोनों यकसा होना चाहिए। जो इंसान जाहिर में है वही बातिन में हो, जो लोगों के सामने दिख रहा है वही रात की तारीकी में हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि एक वक्त आएगा कि कल क़यामत के दिन मेरी उम्मत में से कुछ लोग आएंगे कि उनके अमल तिहामा पहाड़ के बराबर होंगे सवाब। फरमाते हैं कि उनका सवाब जो होगा उनके पास उनके नाम अमाल में इतना वजनी होंगे कि तिहामा पहाड़ के बराबर होंगे। लेकिन अल्लाह सुबहानहु ताला उन अमाल को, उन नेकियों को भी फजअल्लाहु हबाअ मंसूरा, रेत के जर्रात के मानिंद उसको बिखेर देगा। सहाबे इकराम ने सवाल किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सिर्फ हम लाना, उनकी औसाफ बयान कीजिए, उनकी खूबियाँ बयान कीजिए, उनकी अलामत बयान कीजिए, कहीं ऐसा तो नहीं कि वो खूबियाँ, वो खसलतें, वो अलामतें हमारे अंदर मौजूद हैं और हमें खबर न हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो तुम्हारे भाई होंगे, वो तुम्हारे भाई होंगे, तुम्हारे ख़ानदान के होंगे, तुम्हारे कबीले से होंगे, वो तुम्हारी तरह नमाजें पढ़ेंगे, वो तुम्हारी तरह क़यामुल लैल यानी तहज्जुद का अहतमाम करेंगे, सब कुछ तुम्हारी तरह करेंगे, लेकिन जब वो खलवत में होंगे, रात की तारीकी में होंगे, तो अल्लाह सुबहानहु ताला ने जो कुछ उनके ऊपर हराम कर दिया है, मुहर्रमात का इर्तकाब करेंगे, यानी उनकी दुनिया
खूबसूरत होगी लेकिन रातें बड़ी तारीख होंगी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ऐसे लोगों के आमाल को अल्लाह सुबहानहु तआला रेत के ज़र्रात के मानिंद बिखेर देगा, उड़ा देगा, कोई हैसियत नहीं, कोई वक़ात नहीं होगी। तो इबादत वो है जो ज़ाहरी एतबार से भी और बातनी एतबार से हर एतबार से अल्लाह सुबहानहु तआला की रज़ा के लिए, उसकी खुशनूदी के लिए हो, उसमें किसी भी तरीके से रियाकारी, किसी भी तरीके से नाफरमानी नहीं होनी चाहिए। इसी तरीके से फरमाते हैं कि वह हुआ दीन रसूल अल्लज़ी अरसलहुम अल्लाह बिही इला इबादी। तारीफ करते हैं अकीदे तौहीद की कि अकीदे तौहीद ये है कि आदमी इबादत में अल्लाह को अकेला समझे, तने तन्ना समझे। और कुफार इसी में चूक गए थे, वो अल्लाह को मानते थे, अल्लाह की खालिकियत उसकी राज़िकियत का इकरार करते थे लेकिन इबादत में तन्ना नहीं समझते थे। अल्लाह को खालिक मानते थे, राज़िक मानते थे, मारने वाला जिलाने वाला सब कुछ मानते थे, यानी तौहीद रुबूबियत का इकरार करते थे लेकिन तौहीद उलूहियत जो असल है और दोनों लाजिम मलजूम है, अगर किसी ने तौहीद रुबूबियत का इकरार किया, तौहीद उलूहियत का इनकार कर दिया, उसका ईमान सलामत नहीं है। अल्लाह सुबहानहु तआला ने उसको मुसलमान नहीं माना, उसे काफिर माना है। और अगर किसी ने तौहीद रुबूबियत का इकरार कर लिया और तौहीद उलूहियत का इनकार कर दिया, भी मुसलमान नहीं है। दोनों पर ईमान और दोनों पर एतकाद ज़रूरी है, उसके बगैर इंसान मुकम्मल मोमिन और मुसलमान नहीं है। यहाँ पे आगे फरमाते हैं वह दीन रसूल अल्लज़ी अरसलहुम अल्लाह बिही इला इबादिही, और वो रसूलों का दीन है, उन रसूलों का जिनको अल्लाह सुबहानहु तआला ने अपने बंदों की तरफ भेजा है। अल्लाह सुबहानहु तआला ने जितने नबी और रसूल इस दुनिया के अंदर भेजे हैं उन पर ईमान लाना ज़रूरी है। अगर हमने किसी का इनकार कर दिया, अगर एक का इनकार कर दिया तो हमारा ईमान सही नहीं है। तमाम रसूलों का, चाहे उनके बारे में हमारी मालूमात हो या ना हो, अल्लाह ने जिन जिन को हमारे और आपके लिए नबी और रसूल बनाकर भेजा, जिनकी तादाद कमोबेश 1,24,000 या इससे ज़्यादा है, यानी हम इनको जानते हैं, इनके बारे में हमारी जानकारी है, हो सकता है इससे ज़्यादा और रसूल हो और नबी हो जिनकी जानकारी हमें ना हो, हम जितने भी अगर साबित हो जाए कि नबी और रसूल हैं हम उन पर ईमान लाते हैं, उनका इनकार नहीं कर सकते। एक का इनकार तमाम रसूलों का इनकार है, तमाम रसूलों को झुठलाना है। अल्लाह सुभान व तआला फरमाता है कذبت قوم نوح للمرسلين, قوم نوح ने रसूलों का इनकार कर दिया। नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम की तरफ कितने नबी भेजे गए थे? एक ही भेजे गए थे, अतः नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम बस। और कौम ने सिर्फ इन्हीं का इनकार किया था, इन्हीं की बातों को नहीं माना था, इनकी दावत पर लब्बैक नहीं कहा था, इनकी कोशिशों को कामयाब नहीं होने दिया था। अल्लाह क्या कह रहा है कि इन्होंने तमाम रसूलों को इनकार कर दिया। पता ये चला कि एक रसूल का इनकार, एक नबी का इनकार पूरे रसूलों का, पूरे अंबिया का इनकार है। इसलिए तमाम अंबिया पर, तमाम रसूलों पर ईमान लाना ये अकीदे का बुनियादी जुज, इस पर हमारी और आपकी नज़र होनी चाहिए। बहुत सारे लोग इस बाब में कोताही का शिकार हो गए, नहीं मानते, ये मुसलमानों के शाया निशान नहीं है। अब जिन नबियों को, जिन रसूलों को अल्लाह सुबहानहु तआला ने
भेजा, उनमें से फरमाते हैं फअव्वलुहुम नूह अरसलहु अल्लाह इला कौमिही, तो उनमें से पहले रसूल हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम, पहले रसूल बास अल्लाह के पैगंबर, अल्लाह के मैसेंजर ऐसे हैं जिनको अल्लाह ने नबुव्वत और रिसालत दोनों से सरफराज किया, और बास ऐसे हैं जिनको सिर्फ अल्लाह ने नबी बनाया, रसूल नहीं बनाया। तो सबसे पहले रसूल कौन? नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम। इसके बारे में उलमा का इख्तलाफ है। बास कहते हैं, कहते इदरीस अलैहिस्सलातु वस्सलाम पहले रसूल हैं, लेकिन ये बात सही नहीं। सही ये है, कहते नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम पहले रसूल और नबी हैं जिनको अल्लाह सुबहानहू तआला ने ये मर्तबा, ये मकाम देकर उनकी कौम की तरफ भेजा कि जाएं अपनी कौम को जो राह रास्त से दूर जा चुके हैं उनको राह रास्त पर लेके आए। क्यों? इसलिए भेजा कि लम्मा गलौ फिस सालिहीन, जब उनकी कौम अपने कौम के नेक लोगों के ताल्लुक से गुलू का शिकार हो गई। नबी और रसूल बनाया, उनकी कौम की तरफ भेजा। क्यों? इसलिए कि उनकी कौम अपने कौम के नेक लोगों के ताल्लुक से गुलू का शिकार हो गई, हद से तजावुज करने लगी। गुलू ये है कि आदमी किसी भी मामले में हद से तजावुज करने लगे। आप देखें उलमा के एहतराम में देखते होंगे कि जितनी उंगलियां हैं उतने लोग पकड़ के बैठे रहते हैं, हाथ में जितनी उंगलियां उतनी अफराद पकड़ के बैठे हैं, कोई दायां हाथ कोई बायां हाथ, कोई दायां पैर कोई बायां पैर, पकड़ के दबा रहा दबा रहा दबा रहा। यह अकीदत, यह गुलू है, यह उसका मकाम नहीं है, यह उसकी हैसियत नहीं है। आप देखते होंगे कि जब बड़ा आदमी आता है बहुत सारे अपराध खड़े हो जाते हैं, ये भी दुरुस्त नहीं है। किसी के आने पर खड़ा होना ताजीमन ये जायज नहीं है। हम उसके बड़प्पन का, उसके ओहदा व मनसब का एहतराम करते हैं जो उसका हक है, लेकिन हम उसके लिए उस हद को क्रॉस नहीं करते जिस बाउंड्री को, जिस लकीर को मेरे दिल ने खींचा है, हम इसको क्रॉस नहीं करते। अगर हमने क्रॉस कर दिया तो समझ लीजिए कि हम हद से तजावज कर गए। यह है गुलू। किसी चीज की एक हद है, आपका हमारे नजदीक एक मकाम है, मेरी जिम्मेदारी है कि आपके उस मकाम की हिफाजत करूं। अब मेरा मकाम आपके यहां भी है, आप पर जिम्मेदारी है कि उस मकाम को आप बरकरार रखें, ना घटाएं ना बढ़ाएं। इस्लाम इफरात और तफरीज से पाक है, ना ज्यादती बर्दाश्त करता है ना कमी बर्दाश्त करता है। लेकिन अफसोस सद अफसोस हमारे समाज में या तो इफरात है या तो तफरीत है, या तो बहुत ज्यादा है या तो कुछ भी नहीं है। देखें समाज में कुछ लोगों के यहाँ देखें, उलमा का बड़ा मकाम है, मस्जिद से निकलते ही बोसो कनार चूमना चाटना शुरू हो जाता है, हाथों को चूमते चूमते निकल जाते। समाज है ये जाती, ऐसे भी लोग हैं कि आलिम इमाम आता है जाता है, सलाम करने को रवादार नहीं है, तफरीक। यानी जो उसका मकाम है उस मकाम को भी घटाना है। तो बहुत सारे लोगों ने गुलू किया। गुलू की कई किस्में हैं, गुलू की चार किस्में हैं। नंबर एक, अकायद के बाब में गुलू करना, अकीदे के बाब में गुलू करना। जैसे खारजी लोगों का, खारजिया का ये मौक़िफ़ है कि गुनाह कबीरा का इर्तकाब करने वाला काफिर है, ये ज़्यादती है। गुनाह कबीरा का इर्तकाब करने वाला काफिर है, और इसी तरीके से मुतकल्लिमीन का ये मौक़िफ़ है
कि अगर कोई गुनाहे कबीरा का इर्तकाब करता है तो वो कुफ्र और इस्लाम के दरमियान में आ जाता है, यानी ना वो मुसलमान रहता है ना काफिर रहता है, बीच में खड़ा रहता है, ये भी ज्यादती है। और मुर्जिया का कौल ये है कि अगर किसी ने ईमान का इस्लाम का ऐलान कर दिया, यानी कलमे शहादत पढ़ ली, मुसलमान हो गया, अब मुसलमान होने के बाद चाहे जितना गुनाह करे कुछ फर्क नहीं पड़ता है, ये भी ज्यादती है। हम अहले सुन्नत का मौक़िफ़ ये है कि आदमी जो गुनाह करेगा उसको उसकी सज़ा मिलेगी, जो गुनाह आदमी करेगा उसकी सज़ा उसे मिलेगी, और जो गुनाह जिस नौइयत की होगी उसी नौइयत की सज़ा होगी। कबीरे गुनाह का इर्तकाब हमारे यहाँ काफिर नहीं है, ना तो वो उसके इर्तकाब से हमारे यहाँ अहले सुन्नत का मुअतदिल मौक़िफ़ ये है कि इंसान हमेशा हमेशा जहन्नम में नहीं जाएगा, ये हमारा मौक़िफ़। तो इतकाद में लोगों ने ज़्यादती कर ली। और गुलू की दूसरी किस्म है इबादात में, इसी तरीके से मुआमिलात में। बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि जो हमने अपनी मेहनत से कमाई की है, जिसमें मेरा खून पसीना लगा है, चाहे जैसा भी, अब वो जायज़ है, उसमें नाजायज़ी कोई कंडीशन नहीं है, सब जायज़ है, ये भी ज़्यादती है, ये भी ज़्यादती है। और बाद लोगों के यहाँ बुजुर्गों के तरीक़ों में तजावज़ करना है, आबाओ अजदाद अगर बुत परस्त थे तो बेटा समझता है और सोचता है कि अगर मेरे 10 नंबर थे तो मैं 20 नंबर हो जाऊँ, यानी आगे बढ़ जाऊँ उसमें। तो हर जगह से, हर जगह में गुलू है, और इस्लाम इसी गुलू को मिटाने के लिए आया है, इस गुलू को हद से तजावज़ करने को रोकने के लिए आया है। इसलिए कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को जब नबी बनाकर भेजा गया, रसूल बनाकर भेजा गया, क्यों भेजा गया कि इनकी कौम में अपने समाज के नेकूकार लोगों के ताल्लुक से गुलू के शिकार हो गए, हज से तजावज़ करने लगे। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत है कि 6 लोग थे जिसे कहा जाता है वद सुआ यगूथ व यऊक व नस। अल्लाह सुभानहु व तआला फरमाता है वकालू ला तज़रुन आलिहतकुम वला तज़रुन वद वला सुआ वला यगूथ व यऊक व नस्र। के बुत के नाम थे ये, दरअसल पहले इनके समाज के नेक लोग थे, पसंदीदा लोग थे, अच्छे लोग थे। जब इनकी वफात हो गई तो इनकी याद बड़ी आने लगी, समाज में शैतान ने लोगों के कानों में वसवसा डाला कि याद आ रही है, एक काम करो उनके कब्र के पास बैठा करो, बैठने लगे, नहीं जी भरता, एक काम करो उनकी सूरत बदल लो, अपने जेब में, अपने पास, अपने कमरों में, अपने आरामगाहों में रखा करो। लोगों ने ऐसा किया, ऐसा चलते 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 एक वक्त आया कि उनकी इबादत करने लगे, उनकी पूजा करने लगे, क्योंकि जिस काम के लिए वो काम शुरू किए थे उनकी वफात होती गई और वक्त दराज होता गया, लोग आते गए, मामले को भुलाते गए और नए तरीक़ा शुरू करते गए। जैसे आज हमारे यहाँ देखिए, कहते हैं हम ताज़िया इसलिए लगाते हैं क्योंकि हमें काबा से मोहब्बत है, खाने काबा से मोहब्बत है, ताज़िया इसलिए लगाते हैं। और जवाब की दलील पेश की जाती है कि हम खाने काबा को इसलिए लगाते हैं ताज़िया के तौर पर क्योंकि हमें खाने काबा से मोहब्बत है, और जब उसकी तस्वीर लगाते हैं तो खाने काबा की याद आती है, और अल्लाह सुभानहू तआला ने खाने काबा के दीदार पर सवाब रखा है। देख रहे हैं दिमाग को तहस नहस कर देने वाले अकली और दिमाग लगाते हैं। अल्लाह सुभान व तआला ने खाने काबा की ज़ियारत उसके दीदार पर सवाब रखा है, तो हमें खाने काबा से मोहब्बत है, इसलिए उस मोहब्बत को
जिंदा करने के लिए ताजिए की शक्ल में उसकी सूरत, उसकी शक्ल, उसकी शबाहत बनाते हैं, उससे खाने काबा की याद आती है और ईमान ताज़ा होता है। बोले ठीक है भैया, तो करबला में ये क्यों बनाते हो ताजिया में करबला के मौके पर दस मुहर्रम पर? कहते हैं कि हमें हुसैन से मोहब्बत है रज़ी अल्लाहु अन्हु, हम करबला की तस्वीर इसलिए बनाते हैं ताकि करबला के ज़रिए हाते हुसैन की मोहब्बत ताज़ा हो जाए रज़ी अल्लाहु अन्हु। वही दलीलें हैं, वही अक्ली शुबहात हैं जो उनके कौम में नूह अलैहिस्सलातु कौम में शैतान ने उनके जहनों में डाला और बाद में चल के उनकी आबादी करने लगे। और इनके यहाँ भी मरातिब है, दर्जात हैं, ऐसा नहीं है कि सारे के सारे एक ही दर्जे के हैं। जिस तरह हमारे यहाँ देखिए अख्ताब हैं, अबदाल हैं, गौस हैं, सबसे बड़े पीराने पीर गौस, इनसे बड़ा कोई नहीं है, मर्तबा है, दर्जा है। देखिए अल्लाह सुभान व तआला क्या फरमाए, وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا। जो तीन बुतों का तذکرہ किया गया जिसके लिए हरफ नफी का लाम का इस्तेमाल किया गया वो मकाम में बाकी के दोनों से ज्यादा है, उनकी बड़ी अहमियत है, मर्तबे हैं, दर्जे हैं। हमारे यहाँ भी दर्जे हैं, मर्तबे हैं, गौस है, अख्ताब है, फिर कुतुब है, फिर कुतुब मंजिलिया है, फिर अब्दाल है, तरह तरह के दर्जे सूफियों ने बना रखे हैं। ये पहले से चला रहा है, जब वहाँ नहीं सही था तो आज भी सही नहीं हो सकता, गरचे उसके लिए कितनी दलीलें और कितनी अकली दलीलें क्यों ना पेश कर दी जाएं। नहीं, अल्लाह सुभान व तआला ने नूह अलैहिस्सलाम को इसीलिए भेजा कि उनके यहाँ ये बुराई आम हो गई थी, इसको मिटाने के लिए, इसको ख़त्म करने के लिए अल्लाह सुभान व तआला ने नबियों को भेजा, रसूलों को भेजा। तो इनके दर्जात हैं। यहाँ से एक चीज़ और पता चलती है हमें और आपको कि शिर्क की इब्तिदा या शिर्क की बुनियाद दो ही चीज़ें होती हैं, या तो ज़मीन या तो आसमान, इसके अलावा तीसरा कोई चीज़ नहीं। या तो ज़मीन पर रहने वाले लोग ज़मीन पर पाई जाने वाली चीज़ें या आसमान में पाई जाने वाली चीज़ें। आप देखें लोग सूरज की पूजा करते हैं, आप देखें लोग चाँद की पूजा करते हैं, आप देखें लोग सितारों की पूजा करते हैं। ज़मीन पे नेक लोगों की पूजा होती है, इबादत होती है, उनके तवस्सुत से, उनके वसीले से मांगा जाता है। तो नीचे और ऊपर इनका कहना ये है कि राजिउन इल अरवाह अन्नास इल अरवाह सालिहीन, लोगों की रूहें बुज़ुर्गों की रूहों में ज़म हो जाती है, मिल जाती है, तो वो बुज़ुर्ग पहुँच वाला हो जाता है, मकाम वाला हो जाता है, अब उसका राबता डायरेक्ट अल्लाह से हो जाता है। लोगों का कहना है वराजिउन अरवाहुन नास इलल कवाकिब, या लोगों की रूहें इंसानों में न जा करके सितारों में, कवाकिब में जम हो जाती है, मिल जाती है। अब कनेक्शन और रबता उन नजूम का, सितारों का अपने अल्लाह से, अपने खालिक से मिल जाता है, इसलिए अब दोनों की बात करते हैं, पूजा करते हैं। ये दोनों तरीके हैं। हालांकि आप देखें इसमें तो बताया गया नूह अलैहिस्सलातु कौम के बारे में कि इनके यहाँ नीचे वालों की तरफ शिर्क, यानी सालिहीन के यहाँ शिर्क, नीचे वालों की तरफ से शिर्क। और देखें कुरान का मुताला करें, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में क्या कहा गया, वकदालिका नूरी इब्राहिम मलकूत अस्समावाति वल अर्द वलियकून मिनल मुकिनीन فلما جن عليه الليل راى كوكبا قال هذا ربي। जब तारीकी छा गई, सितारे नजर आ गए, क्या कहा, ये मेरा महबूद है, ये मेरा रब है।
और जब वो डूब गया, फरमाया फलम्मा अफला قال لا احب الافلين, तो वहां पे जो बुराई थी, वहां पे जो शिर्क था, वो ऊपर वालों की तरफ से था, नीचे वालों की तरफ से नहीं था। इसी तरीके से आगे कहा जाता है कि वो आखिर रसूल मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और आखिरी रसूल जनाब मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब कोई ये सवाल करे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी कैसे हो सकते हैं, जबकि ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम क़ुर्ब क़यामत के वक्त आने वाले हैं, वो भी रसूल है ना। रसूल अल्लाह ने रसूल बना के भेजा था, उलुल अज़्म पैगंबर में से हैं, उलुल अज़्म पैगंबर कितने, पांच, इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम और मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये पांच लोग उलुल अज़्म बरगुजीदा रसूलों में। सवाल, एतराज करेंगे लोग, और एतराज किया भी जाता है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी रसूल हैं, आपके बाद कोई नबी आने वाला नहीं है, आपका फरमान ला नबी या बादी, मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा, तो क्या ईसा का आना आपकी नबूवत का, आपकी रसालत के ऊपर मजीद इजाफा नहीं है? तो उलमा ने जवाब ये दिया है कि ईसा अलैहिस्सलाम का आना बहैसियत नबी और बहैसियत रसूल नहीं होगा, बहैसियत उम्मती होगा। वो आएंगे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत पर ईमान लाएंगे और आपकी शरीयत की इत्तबा करेंगे और लोगों के दरमियान से राइज करेंगे, तो सवाल खत्म। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था ना, आपने देखा था एक मरतबा आप बैठे हुए थे कि कहते उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु आपके सामने बैठे हुए थे, उनके हाथ में तौरात के कुछ टुकड़े थे, आप उसे देख रहे थे, आप हकबगोला हो गए थे, आप गुस्से से लाल पीले हो गए, चेहरा जर्द, और आपने क्या कहा था, अरे उमर अगर आज मूसा भी जिंदा होते तो मेरी इताअत के बगैर कोई चारा नहीं था, यानी आपके बाद जो भी आएगा उसके लिए लाजिम और जरूरी है कि नबी और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा और पैरवी करे, उसके बगैर चारा नहीं है। وهو الذي كسر صور هؤلاء الصالحين, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन बुतों की तस्वीरों को तोड़ डाला। कब तोड़ा? फतह मक्का के वक्त। मक्का के अंदर कितने बुत थे? मक्का के अंदर 360 बुत थे, 360 बुत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लकड़ी के ज़रिए एक एक बुत को गिराते जाते और क़ुरान की आयत करीमा तलावत करते, वक़ुल जा अल हक व ज़हक अल बातिल इन अल बातिल कान ज़हूका। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम बुतों को गिराते, साफ करते और कहते हक आ गया, बातिल ख़त्म, मर गया बातिल। और बातिल तो ख़त्म होने के लिए ही है। खाने काबा के अंदर बहुत ज़्यादा बुत थे, 360 बुत थे, उसमें से कुछ मारूफ थे, उसमें से मारूफ थे इसाक, नाइला, ये दो बड़े बड़े बुत थे, सबसे बड़े बड़े बुत एकदम सामने लगे हुए थे, और एक जो काबा के अंदर था उसे हुबल कहा जाता है। इसके अलावा आतम, लात, उज्जा, मनात, बहुत सारे बुत थे। इसमें से जो दो बुत मशहूर हैं, इसाक और नाइला, कहा जाता है कि इसाक ये मर्द था, नाइला ये औरत थी। हुआ यूँ, मुअर्रिखीन बयान फरमाते हैं, लिखते हैं कि ये दोनों आपस में एक दूसरे से मोहब्बत करते थे, यानी आपस में दोनों को इश्क था, एक दूसरे पर फरेफ्ता थे, लेकिन समाज, माशरे, सोसाइटी के डर से ये लोग मिल नहीं सकते थे, तो इन लोगों ने अपनी ख्वाहिशात की तकमील के लिए
खाने काबा का इस्तेमाल किया, इन लोगों ने खाने काबा में गलत काम किया, कौम के लोगों ने पकड़ लिया, पकड़ कर इन्हें मार डाला। मार डाले के बाद इनके चेहरों को, इनके जिस्मों को लटका दिया बतौर इबरत के लिए, इनका पुतला बना के, कि ताकि लोग इबरत हासिल करें खाने काबा में बदकारी बुराई जना का अंजाम क्या है। इसलिए इनकी शक्लों को, इनकी सूरतों को खाने काबा के सामने लटका दिया कि लोग इबरत करें, इस जगह की अहमियत और मकाम और मर्तबा को समझें। चुनांचा एक मरतबा बड़ी तेज बारिश हुई, बारिश हुई तो ये बुत बह गए, बह कर कहीं जाके लग गए। अब बाद में आने वाले अफराद ने ये समझा कि शायद ये योनो बुत बड़े पकड़ वाले हैं, बड़े मकाम वाले हैं। तब से उन लोगों ने इन दोनों की पूजा और इबादत करनी शुरू कर दी। जैसे हमारे यहाँ देखिए, आपको ऐसे ऐसे बाबा और ऐसे ऐसे मज़ारात मिलेंगी जिनकी तारीख, जिनकी हिस्ट्री जो है मुतजाद है, या अगर आपको जानकारी हो जाए उसकी तारीख के बारे में तो घिन महसूस होगी कि हमारी अक्ल को क्या हो गया है, हम सोचते क्यों नहीं हैं। अजीब अजीब कैफियत। इस्लाम तो इन्हीं सब बातों को मिटाने के लिए आया था। इस्लाम जो चश्मे साफी है, हमें और आपको साफ और शफाफ पानी पिलाने के लिए आया था, लेकिन हमने इस चश्मे साफी को गदला कर दिया अपने किरदार से, अपने आमाल से, अपने अकीदे से, अपने ईमान से। नहीं समझा इस्लाम के सही मफहूम को, सही पैगाम को। और जिनके सामने, जिनके करीब हम खड़े होना गवारा नहीं करते, आज हमने उनका नाम मजजूम रख दिया, पागल रख दिया। जब वो मरते हैं उनकी कब्रों की पूजा, हाय मुसलमान क्या हो गया हमारी अकलों को, पूरी जिंदगी नहीं नहाया, दूर से बदबूदार, लोग सामने खड़े होना, उसके पास बैठना, उसके पास जाना गवारा नहीं करते, लेकिन जो ही मौत होती है बड़ा अल्लाह का वली बन जाता है। इम्तिहान है मेरे भाइयों, इस इम्तिहान में जो पास हो गया, जो कामयाब हो गया, वही समझ लीजिए अल्लाह के यहाँ बरगुजीदा और अल्लाह सुबहानहु तआला का नेक बंदा है। अल्लाह शेख मोहतरम फरमाते हैं आगे, अरसलहु अल्लाह इला उनास यतअब्बदून, इन अंबिया को, रसूलों को अल्लाह ने उन लोगों की तरफ भेजा जो इबादत कर रहे थे, जो इबादत कर रहे थे, वयहुज्जून हज भी कर रहे थे, वयतसद्दकून सदका भी कर रहे थे, वयज़कुरून अल्लाह कसीरा और अल्लाह सुबहानहु तआला को कसरत से याद कर रहे थे, इसके बावजूद ये काफिर थे। अभी सवाल पैदा हो गए, नमाजी भी था, हाजी भी था, सदकात व खैरात करने वाला भी था, जाकिर भी था, उसके बावजूद आज हम किसी पर लगाते हैं हुक्म तो कहते हैं दो रकात नमाज नहीं पढ़ते हो, फला बाबा हजारों हजारों रकातें एक ही सजदे में, एक ही वजू में, एक ही टांग पे पढ़ लेते हैं, ये ना कहा जाता है। हजारे तस्बीहात का अहतमाम करते हैं, तुम तो सिर्फ फर्ज ही पढ़ते हो, सुन्नत भी नहीं पढ़ते। उनकी इबादत देखो, सुबह से लेकर शाम तक कुटिए में, मैखाने में, मज़ारात में, अपने आराम की जगहों में हमेशा अल्लाह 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 करते रहते हैं। वो मुसलमान नहीं है, उनकी इबादत सही नहीं है, ये कैसे मुमकिन है? मुमकिन है, खाने काबा की इबादत, हज अहले मक्का भी किया करते थे, उसके बावजूद भी अल्लाह ने उन्हें काफिर कहा है,
वहजूद हज करते थे। दलील हत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने जमाने जाहिलियत में, दौरे जाहिलियत में ये मन्नत मानी थी, ये नजर मानी थी कि मैं खाने काबा की तवाफ करूंगा तो अब मैं मुसलमान हो गया हूँ, क्या मैं तवाफ कर सकता हूँ? तवाफ करते थे तभी ना नियत मानी, तभी ना नजर मानी, अगर नहीं करते थे तो क्यों मानी? करते थे। आपको याद रखें, याद करें, जब गारे हिरा में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबुवत दी गई, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, खलक़ल इंसाना मिन अलक, इक़रा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लमा बिल क़लम अल्लमल इंसाना मा लम यअलम, जब जिब्रील अमीन ने आपको ज़ोर से दबाया और ये पांच आयात दी, तो आप जब घर पहुंचे थे गार हिरा से तो क्या कहा था? दस्तिरूनी दस्तिरूनी जम्मिलूनी जम्मिलूनी, चादर उड़ाओ चादर। आप बहुत ज़्यादा परेशान हो गए थे। तो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आपको जिस बात के लिए दिलासा दिया था, क्या कहा था? वल्लाही ला युख़ज़ीक अल्लाह अबदा, अल्लाह की कसम अल्लाह आपको कभी रुसवा और ज़ाये नहीं करेगा, इसलिए कि आप सिला रहमी करते हैं, इसलिए कि आप बुराई से रोकते हैं, इसलिए कि आप नेकियों का हुक्म देते हैं, इसलिए कि आप खाने काबा की हिफाजत करते हैं, ये तमाम औसाफ आपके यहाँ मौजूद है। अल्लाह की ज़ात से मुझे उम्मीद है कि अल्लाह आपको ज़ाये नहीं करेगा, अल्लाह आपको रुसवा नहीं करेगा। तो उस वक्त भी नेक आमाल मौजूद थे, लोग हज करते थे, हज करते थे। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना आए थे तो आपने देखा था ना कि यहूदी आशूरा का रोज़ा रख रहे थे, रोज़ा रखते थे। आपने यहूदियों को पाया था कि वो लोग आशूरा के दिन का रोज़ा रख रहे हैं। आपने पूछा क्यों रखते हो? सबब बताई गई, पता ये चला कि उनके यहाँ रोज़ों का, उनके यहाँ नमाजों का, उनके यहाँ हज का एहतमाम था। ये और बात है, कैफियत अलग थी, तरीक़ा अलग था। अल्लाह सुभान व तआला ने अपने नबियों को, रसूलों को इन्हीं की तरफ भेजा था, जो नमाजी भी थे, जो हाजी भी थे, जो सदक़ात व खैरात भी कर रहे थे, जो नेक काम भी कर रहे थे, उसके बावजूद भी ये लोग मुशरिक करार पाए। क्यों? कसूर ये था कि अल्लाह को तनह तनहा इबादत का मुस्तहिक नहीं मानते थे। लम युफ़रिदिल्लाह तआला, अल्लाह सुभानहु तआला को ये अकेला उसका हकदार नहीं मानते थे। वलाकिन्नहुम यजअलून बअज़ल मखलूक़ाति वसाइता बैनहुम व बैन अल्लाह, ये लोग मखलूक़ात में से बास को अल्लाह का साझी और शरीक मानते थे, इनको बतौर वसीला इस्तेमाल करते थे। अल्लाह और बंदे के दरमियान इन्हें वसीला समझा जाता था। जैसे वसीला दो तरीक़े से करते थे, पहली ये कि अल्लाह सुबहानहु ताला का कुर्बत कहते थे, नुरीदु मिन्हुम अत्तकर्रुब इलल्लाह ताला। पहली वो ये बयान करते थे कि हम तो इनसे सिर्फ अल्लाह ताला तक पहुँचने का एक बहाना, एक रास्ता चाहते हैं, बस और कुछ मसल नहीं है। और दूसरी वजह ये थी कि ये लोग अल्लाह के नज़दीक इनको अपना शफी बनाते थे, शिफायत करने वाला बनाते थे, जैसे मलाइका, ईसा, मरियम और बहुत सारे नेक लोग। ये जानते थे कि इनका अल्लाह के यहाँ एक मकाम है, एक इज्जत है, एक मर्तबा है, ओहदा है।
हम जब इनके ओहदे के हवाले से, इनके मकाम के तवस्सुस से अल्लाह से मांगेंगे तो हम अल्लाह से करीब हो जाएंगे, अल्लाह के नेक बंदे बन जाएंगे। या अगर नेक बंदे नहीं बने तो जिनकी हम वसीला पकड़ते हैं, जिनके नामों के ज़रिए से हम अल्लाह को पुकारते हैं, अल्लाह की इबादत करते हैं, ये लोग अल्लाह से हमारी सिफारिश कर देंगे, हमारे तवस्सुस से अल्लाह सुबहानहू तआला से सिफारिश कर देंगे कि मौला इन्हें माफ़ कर दे, तो उनकी सिफारिश से हमारी कश्ती पार लग जाएगी, हमारी बेड़ा पार हो जाएगा, हमारा बेड़ा। ये दो वजूहात थे, हालांकि उनका मानना ये था कि अल्लाह ही सब कुछ है। और दलील अल्लाह सुबहानहू तआला फरमाता है, قُلْ مَنْ يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ أَمَّنْ يَمْلِكُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَمَنْ يُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ وَيُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ وَمَنْ يُدَبِّرُ الْأَمْرَ فَسَيَقُولُونَ اللَّهُ فَقُلْ أَفَلَا تَتَّقُونَ। कह दीजिए कि आसमान में से इन्हें रोजी कौन देता है, जमीन से नबातात को कौन पैदा करता है, ताकत सुनने की हो या देखने की हो इसका मालिक कौन है, मुर्दार जमीन को जिंदा कौन करता है और जिंदा जमीन को मुर्दार कौन करता है, ये तमाम सवालात इनसे करोगे, इनसे पूछोगे कि पूरी दुनिया, ये पूरी कायनात किसके इंतजाम और इंसराम में है, इसका मालिक कौन है, ये लोग पुकार उठेंगे, فَسَيَقُولُونَ اللَّهِ या अलकरीब कहेंगे इन तमाम का मालिक अल्लाह है, सबका करता धरता सिर्फ अल्लाह है। दूसरी जगह देखें, وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ نَزَّلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً, इनसे सवाल करें कि आसमान से बारिश कौन बरसाता है, कहते अल्लाह बरसाता है। यानी उनके यहाँ तौहीद रुबूबियत है, तौहीद उलूहियत नहीं है। जब तौहीद उलूहियत नहीं है तो ये लोग मुशरिक और काफिर करार पाए। इसलिए मेरे भाइयों, अल्लाह सुबहानहु तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फबअथल्लाहु मुहम्मदन युजद्दिदु लहुम दीन अबीहिम इब्राहिम, जब ये सब कुछ मानते थे, ये सब जानते थे, अल्लाह सुबहानहु तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके पास उनके दीन की तजदीद के लिए भेजा। कौन सा दीन? दीन इब्राहिमी को। दीन इब्राहिमी को आप दीन इब्राहिमी को दीन आम समझ लें और दीन मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दीन ख़ास। यानी बात एक ही है, आदम अलैहिस्सलाम से लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने अंबिया और जितने रसूल आए सबको एक ही दीन के लिए भेजा गया, एक ही मकसद के लिए कि लोग माबूदान बातला की इबादत से बचें, लोग तागूत की परस्तिश और उसकी उपासना पूजा से बचें, सिर्फ अल्लाह की इबादत करें। तो दीन इब्राहिमी में अल्लाह की इबादत मौजूद थी, लोग अल्लाह को पुकारते थे, हज करते थे, सदक़ात व खैरात करते थे, ज़कात देते थे, अल्लाह का जिक्र करते थे, लेकिन तने तन्हा नहीं करते थे, इबादत में तने तन्हा नहीं मानते थे। कहते हाँ ठीक है, अल्लाह सब कुछ है, लेकिन ये शरीक हैं, ये साझेदार हैं, ये थोड़ी सी मिल्कियत रखते हैं, अल्लाह ने बनाया है। यानी जो मकाम अल्लाह का था उस मकाम को वो लोग नहीं देते थे। तो अल्लाह सुबहानहू तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दीन इब्राहिमी में नबी और रसूल बनाकर इसलिए भेजा ताकि उसकी तजदीद कर सके। और अभी हम कहा कि अपने बाप हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बाप कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप जानते हैं कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दो बेटे, एक हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम
एक थे इस्माईल अलैहिस्सलाम, इसहाक से एक नस्ल फूटती है, जैसे बहुत सारे अंबिया यूसुफ से लेकर याकूब से लेकर तमाम अंबिया मौजूद हैं। नबियों का एक सिलसिला है, लेकिन इस्माईल अलैहिस्सलाम से कोई नबी नहीं है, उनके बाद कोई नबी नहीं है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इस्माईल के ख़ानदान से हैं, तो गोया हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आपके वालिद हुए, आपके दादा परदादा हुए, इसलिए उनको उनका बाप करार दिया गया। क्यों भेजा? वयुख़बिरुहुम अन्न हाज़ा तक़र्रुब वल इत्तिक़ाद महज़ुन हक़्क़िल्लाह सुब्हानहु व तआला। अल्लाह सुबहानहु तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी बनाकर इसलिए भेजा कि जाओ उनको बताओ, उनको आगाह करो, खबरदार करो कि जो एतकाद का, ये तकर्रुब का जो तरीक़ा अपनाए हुए हो, ये तरीक़ा गलत है। तकर्रुब का, एतकाद का, आज देखिए हमारे यहाँ एतकाद के नाम पर क्या क्या हो रहे हैं। एतकाद ही तो है, अकीदत है, मोहब्बत है, मोहब्बत के नाम पे लोग न जाने कौन कौन से आमाल अंजाम दे रहे हैं। अल्लाह सुबहानहु ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी और रसूल बनाकर भेजा ताकि जाके बताया जाए कि अकीदत और मोहब्बत खलूस के नाम पर, तकर्रुब के नाम पर ये रसूमात, ये हरकतें सही नहीं हैं। आपने फरमाया ये सब का सब सिर्फ अल्लाह सुबहानहु ताला मुस्तहिक है, अल्लाह के अलावा कोई और इसका मुस्तहिक नहीं है। यानी इबादत, चाहे वो हज हो, चाहे वो सौम हो, चाहे वो जिक्र अज़कार हो, चाहे वो सदक़ात व खैरात हो, इन तमाम का मुस्तहिक सिर्फ अल्लाह सुबहानहु ताला की ज़ात है, अल्लाह के अलावा कोई और इसका मुस्तहिक नहीं है। महज अल्लाह है, ख़ास कर दिया है, अल्लाह के अलावा कोई और नहीं, चाहे कितना बड़ा ही क्यों ना हो जाए, चाहे हैसियत में, मकाम में, मर्तबे में, अहद व मनसब में कितना बड़ा क्यों ना हो जाए, लेकिन अल्लाह की ज़ात सबसे बाला और सबसे बरतर है। इन तमाम का हकदार सिर्फ अल्लाह सुबहानहु ताला की ज़ात है। ला यसलुहु मिन्हु शैउन ला लिमलकिन मुकर्रबिन वला लिनबीन मुरसल। और किसी के लिए ये बात दुरुस्त नहीं है कि चाहे किसी नबी के लिए जिसको अल्लाह सुबहानहु ताला ने भेजा है, या किसी फरिश्ते के लिए जिसको अल्लाह सुबहानहु ताला ने मुकर्रब बनाया है, उसके लिए इबादत की जाए। जब नबी के लिए, रसूल के लिए, फरिश्तों के लिए इबादत करना, उन्हें पुकारना, उनसे मांगना गलत करार पाया, फ़ग़लन अन ग़ैरिहिमा, तो इनके अलावा जो आज हमारे यहाँ मौजूद हैं इनकी क्या हैसियत, इनकी क्या वक़ात है, इनका क्या मक़ाम, कोई मक़ाम नहीं। जब फरिश्ते नहीं, अंबिया नहीं, रसूल नहीं, तो आज हमारे यहाँ हमारे समाज के नंगे पुंगे, हमारे समाज के बिदात और खुराफात में डूबे हुए, हमारे समाज के जनाकार, हमारे समाज के फहश कामों में लिप्त, इनकी क्या हैसियत, कोई हैसियत नहीं है। जब एक मुसलमान जो फरिश्ता जिसके बारे में कहा जाता है ला यासून अल्लाह मा अमरहुम, अल्लाह सुबहानहु ताला फरिश्तों को जो हुक्म देता है वो उसको बजा लाते हैं, खिलाफ वर्जी कभी नहीं करते, यानी उनके यहाँ गुनाह का तसव्वुर नहीं, नाफरमानी का तसव्वुर नहीं, खिलाफ वर्जी का तसव्वुर नहीं, सिर्फ और सिर्फ आजिज़ी का, सिर्फ और सिर्फ इंकसारी का, फर्मा बरदारी का, इताअत शियारी का जज्बा है। जब इतने सिफात से मुतसिफ़ ये फरिश्ते, हम इनको नहीं पुकार सकते। जब इंसान गुनाहों में सुबह शाम डूबा है, इसकी इबादत कैसे कर सकते हैं? जो अंबिया, जो रसूल, जो मासूम अनिल खता हैं, जिनकी हिफाजत अल्लाह करता है, जिनकी ट्रेनिंग अल्लाह देता है, उस अकाम के लिए, उस मनसब के लिए उन्हें पुकारता है, उन्हें संवारता है,
उन्हें बनाता है, उन्हें ट्रेंड करता है। जब अल्लाह के ट्रेंड किए हुए बंदे, अल्लाह के सिखाए हुए बंदे, अल्लाह के आरास्ता पैरास्ता किए हुए बंदे जब इबादत के मुस्तहिक नहीं हैं, तो सड़कों पर सड़क छाप घूमने वाले गुंडे किसी भी सूरत में इबादत के मुस्तहिक नहीं हो सकते, नहीं हो सकते। इसलिए वइल्ला फहाउलाइल मुशरिकून अल्लज़ीन क़ातलहुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो ये फरिश्ते न जिनकी इबादत की जा सकती है, और ये रसूल और अंबिया जिन्हें पुकारा भी नहीं जा सकता, तो मुशरिकीन उन लोगों की कैसी इबादत करते हैं। अल्लाह सुबहान व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन मुशरिकों से क़िताल किया, इनकी अकीदे की वजह से, इनके शिर्क की वजह से, गलत रसूमात की वजह से। आज हम कैसे खामोश रह सकते हैं कि हमारे समाज में, हमारे माहौल में, हमारे घरों में, हमारी अपनी ज़ात के अंदर बदअकीदगी, बिदआत, खुराफात, गलत रसूमात पनप रही हैं, परवान चढ़ रही हैं। हम आंखें बंद किए हुए खामोश बैठे हूँ, ये कैसे गवारा कर सकते हैं, ये मुमकिन नहीं है मेरे भाई। हमें अपनी ज़ात से, अपने अहलो अयाल से, अपने घरों से, अपने समाज से, अपने आप से इन खुराफात को, इन बिदआत को मिटाना होगा, दूर करना होगा, तभी जाके हम सही मुसलमान और अकीदे का सही हामिल मुसलमान बन सकते हैं। हालांकि जिनसे कताल किया गया, जिनसे जंग किया गया, वो गवाही देते थे कि खाली अल्लाह खालिक है, उसके अलावा कोई माबूद नहीं है, उसका कोई शरीक नहीं है, वही राजिक है, वही ज़िंदा करता है, वही मारता है, वही तमाम मामलात की इंतज़ाम और इंसराम करता है, और वही तमाम सातों आसमानों का मालिक है, और जो कुछ उसके दरमियान है उसका मालिक है, सातों ज़मीनों का और उनके दरमियान जो चीज़ें हैं सब कुछ उसी के कब्ज़े कुदरत में है। कुल्लुहुम आबिदुहू, सब के सब उसके ग़ुलाम हैं। व तहत तसरुफ़ ही, सब के सब उसके तसरुफात में, उसके इख्तियार में हैं। व क़हरी ही, और उसकी ताकत और क़ुव्वत के नीचे सब कुछ है। ये सब गवाही देते थे, सब मानते थे। मेरे भाइयों, ज़रूरत है कि अकीदे की इस्लाह की जाए, और अकीदा जब इस्लाह, अकीदे की इस्लाह होगी, हमारा अकीदा दुरुस्त होगा, तो हमारे ईमान, हमारे इबादत, हमारे हाथों से सरजद होने वाले नेक आमाल, उसका भी अपना एक वज़न होगा, एक अपना मकाम होगा। और जब अकीदा दुरुस्त नहीं होगा, तो गरचे हमारे यहाँ अमलों की बहुतायत हो या भंडार हो, ख़जाना हो, उसकी कोई कीमत, कोई वक़ायत नहीं है। बिलखुसूस हमारे यहाँ अकीदे तौहीद, चाहे वो रुबूबियत हो, चाहे वो उलूहियत हो, चाहे वो अस्मा व सिफात हो, इन तमाम के तमाम चीज़ों में हमारा ईमान कुल्ली तौर पर मजबूत होना ज़रूरी है। मज़ीद तफसीलात इंशाअल्लाह अगले दर्स में आपके सामने इस किताब के हवाले से रखी जाएंगी। अल्लाह सुबहानहु ताला से दुआ है कि बारे इलाह, हमने जो कुछ सुना या हमने जो कुछ सीखा, उसको अपनी ज़िंदगियों में नाफिस करने की तौफीक अता फरमा। इलाहा आलमीन, हम तमाम मुसलमानों को अपने ईमान से, अपने अकीदे से सच्ची वाबस्तगी और सच्ची जुड़ाव पैदा करने की तौफीक अता फरमा। इलाहा आलमीन, हमें दीन से सच्चा शगफ, सच्ची मोहब्बत रखने की तौफीक अता फरमा। इलाहा आलमीन, हमारे इस इकट्ठा होने को तो हमारे लिए आखिरत में निजात का ज़रिया बना। इलाहा आलमीन, हमें इल्म और दीन सीखने में जो हमने ये कुर्बानी या अपने कीमती अवकात सर्फ किए हैं, मौला तू हमें इसका बेहतरीन बदला नसीब फरमा। इलाहा आलमीन, हमें और मज़ीद तौफीक दे किसी तरह दीन के कामों में बढ़ चढ़ कर या इल्म सीखने में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले। वाखिरु दावाना अन अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।